वाई वर्ड के बिगिनिंग में होता है तो ये य साउंड करता है, जैसे यस, येलो, यमी। जब वाई वर्ड के बीच में आता है तो ये ई साउंड करता है, जैसे जिम, सिंबल, सिस्टम। और जब वाई वर्ड के एंड में होता है तो ये टू डिफरेंट साउंड्स करता है, आई एंड ई। तो ये डिपेंड करता है कि वर्ड कितने सिलेबल का है। इफ अ वर्ड इज ऑफ वन सिलेबल इट विल वर्क एज लॉन्ग आई साउंड। एग्जाम्पल क्राई, शाई, फ्राई। और अगर वर्ड में 2 से ज्यादा सिलेबल्स हैं तो ये लॉन्ग ई साउंड करता है, जैसे लेडी, बेबी, फनी। लेटर वाई एक सेमी वावल है और अलग अलग जगह पर अलग अलग साउंड करता है। जब